सो हे गाइस, वेलकम बैक टू अगेन माय चैनल। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और हम बहुत बेकार हैं। ये देख सकते हैं हमारी तैयारी किडो जा रही है कैंपिंग करने के लिए हो रही है और हमें लेके नहीं जा रही, अकेले अकेले जा रही है। ये चल सामान उठा। ये इसके सामान देखो, कंबल, ये इसका बेडशीट, ये अंकिता अंधेरे में रह। और ये मैं हूँ। ये देखो गाइस, हम लोगों के हाथ में सारा बोरा बस्ता, हम कैंपिंग करने के लिए पहाड़ों पे जा रहे हैं। हमारे पास बोरा बिस्ता सब कुछ है। अभी आपको दिखाएंगे। अभी किडो जा रही है तसला लेने के लिए। ये देखो कहाँ चढ़ गई है अंधेरे में। इस लड़की के ऊपर अभी से बर्फ गिर रहा है। पहाड़ों पे जाएगी तो पता नहीं कितने बर्फ गिरने वाले इस पर। क्यों है यहाँ? तो हम आगे आपसे मिलते हैं, देखिए वीडियो पे बने रहिए। हम पूरी रात जंगलों में रहने वाले हैं। ऐसे जंगल जहाँ पेड़ ही नहीं है। हाँ, ऐसे जंगल जहाँ पे आसपास पेड़ नहीं है, कुछ नहीं है, खाली है। और हम उधर 24 आवर रह के आएंगे जानवरों के बीच। हाँ, एक जानवर तो हमारे साथ ही है। बाय गाइस। रोड को उठा के लेके जाने में इसको मतलब मैं क्या बताऊँ। तो गाइस ये देख सकते हो हमारे तीनों की हालत। अरे यार तुम कितनी वो गए। सो गाइस, ये हम जंगल में आ चुके हैं पहाड़ों पे। आप देख सकते हो पहाड़ का व्यू, आसपास बिल्डिंग्स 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 बिल्डिंग्स। और ये हमारा टेंट हाउस बन रखा है जिस पे हम रहने वाले हैं। अंदर एक प्राणी बैठे, आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। वेट, ये देख सकते हैं आप। कैसा लग रहा है तुझे हमारा टेंट हाउस? बहुत बढ़िया। और हम अंदर से भी आपको दिखा देते हैं। ये देख सकते हैं आप अंदर। ये पहले हमने कपड़ा लगाया है, खुद से बनाया हमने ये टेंट हाउस। उसके बाद हमने इसके ऊपर न्यूज़पेपर का लेयर दिया है। देन हमने फिर पन्नी का भी दे रखा है, क्योंकि अभी ठंड के वजह से ओस काफ़ी ज़्यादा होगा तो न्यूज़पेपर गीले हो जाएंगे। दैट्स वे हमने इस पर पन्नी दिया कि पन्नी उसको रोक सके। और ये हमारे सुंदर सुंदर लाइट्स। और अभी ये लोग आग जला रहे हैं। अभी हम इस पर यहाँ पे बना तंदूरी चिकन बनाएंगे। उसके लिए हम कोयला वोयला और हमारे सारे स्नैक्स, तंदूरी चिकन। बहुत मेहनत है भाई। ये देख सकते हो हमारा टेंट। जो जुगाड़ मिला हमने, देसी जुगाड़, कपड़े वपड़े सारे डंडा वंडा लगा के एक टेंट तैयार कर लिया है। पूरा कवर है ये, पीछे भी पूरा पन्नी। और यहाँ पे कड़ी मेहनत चल रही है कोयले को जलाने की, जो जल नहीं रहा हमसे। क्योंकि लकड़ी चाहिए, पहले आग होती है फिर कोयला जलता है। लकड़ी कहाँ से जुगाड़ करो तुम लोगों के लिए? जा जंगल में लकड़ी काट ले। हाँ, बेशक हम जंगल में हैं, लेकिन यहाँ पे हमें लकड़ी नहीं मिल रही। ये सिर्फ बिल्डिंग्स मिल रहा है। और लकड़ी मिलेगी भी तो अभी गीली होगी बे। तो हम ये इसको जला के आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए अब मेरे को भी देखना चाहते हो तो पकड़। बहुत मेहनत है। पहाड़ों पे चढ़ के ऊपर नीचे करते करते हमारी हालत ख़राब हो गई। हमने पहाड़ गाइस, आपने स्पेशली एबल्ड बच्चे देखे हैं? यही है। हमने पहाड़ों पे आग लगा दिया है। पहाड़ों में तो आग नहीं लगाई है हमने। तो हमने हमारे लिए पहाड़ से जंगल से तो कम नहीं है ना। तो जंगल में आग लगा दी तुमने? बेशक हम कोयले पे आग लगी है। घर वाले हमें जंगल तो कैंपिंग करने के लिए भेजेंगे नहीं, तो अपने छत पे ही। मेरे घर वाले तो यहाँ पे भी नहीं भेज रहे थे। वीडियो पे रिकॉर्ड हो रहा है सब, तो दिक्कत है। किडो टर्न। नो, आग भी पूरी पिघल जाएगी, फिर मिलेगी भी नहीं। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम।
किडो थोड़ी देसी लौंडिया बन गई है, कहती गांव वाली फीलिंग लाते हैं। वेरी गुड। तू अब मुझे पता चल गया तू गांव जाके सेटल हो सकती है। मैं गांव में भी करती थी चूल्हे पे। भाई वो ना उसके मुंह पे थोड़ा टॉर्च मारते, दिख भी नहीं रही वो, मेरे आंखों से आंसू पिंक भूत लग रही है। Oh my God! सो नीलू ले आई लकड़ी तो थोड़ी आग जल रही है, अदरवाइज तो हमारी फेफड़ों ने जवाब दे। ये देख सकते हैं गाइस आप, तेरा चिमटा भी काट। अब हम इसको इसमें रोस्ट करेंगे। बढ़िया लग रहा है ना, देख के फर्स्ट ट्राई। बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि हमारा फर्स्ट ट्राई है ये। अब हमारे कोयले भी जल गए हैं। आई एम जादू चाहिए इसके लिए, झोलने के लिए। आँख से नहीं होता यार किडो। वो चिपकेगा। ये आज पूरे दिन कोयला करती रहेगी। अब उसको थोड़ी देर ऐसे ही रखना पड़ेगा, उधर सारा उसमें जाएगा। तूने फिर न्यूज़पेपर डाला था ना इसमें, वो पुराना भी पड़ा हुआ है। पूरा अभी इधर से डाला था मैंने, उधर से तो मैंने डाला भी नहीं था। हाँ, अब वो ना लकड़ी की भी ला के मैंने इधर से डाला था, ठीक है ना, ज्यादा उधर का ब्लेम नहीं ले सकते। गाइस देख सकते हो हमारी तंदूरी चिकन बन रही है, पता नहीं आधी कच्ची ना रह जाए। थोड़ा थोड़ा जला जला वाला दिखा दे, ये देख ये स्माइल कर रहा है। ये हल्के हल्के से हो रहे हैं अभी। टाइम लगेगा यार, ये चलना, तेल लाते फ्राई कर देते। वो तेल भी लगाते हैं, उन्होंने दिखाया था ऐसी कुछ। अब नहीं आता। यार सुन तो, तेल ले आते, तेल लगाएंगे इस पे। देख नीलू, हम ना वैसे फ्रस्ट्रेटेड है, मेरी तो टांग भी दर्द हो रही है। पता चला ना, एक दूसरे को पेल दिया हमने, यहाँ पे पीट डाला है। तो खाना वादा पहले पेल नहीं होगा, पहले सीआईडी आएगी। बोले कि दरवाजों को क्या हुआ था, दरवाजों को कुछ नहीं हुआ, यहाँ टूटे फूटे पड़े बाहर ही लोग। सिक्योरिटी टूटे क्यों हो तुम, हम तो दरवाजा तोड़ने आए थे। यार दर्द दे रही है गाइस, ये बस आज पूरे दिन कोयला निकाल रही है, डाल रही है, निकाल रही है, डाल रही है, दिन निकाल रही है, डाल रही है। चिपक जाए उससे। कोई नहीं, थोड़ा कोयला फोयला भी खा लेंगे हम। तू तो कहती ना जंगली है। यहाँ पे ऑलरेडी आधे नहीं जले हैं। सारी चीजें वन टाइम ही रहेगी, उसके बाद वो दोबारा नहीं होगी। A few moments later. तो गाइज अब हम बाहर निकल रहे हैं। आपको बाहर का नजारा ये सुबह सुबह बाहर का नजारा कुछ ऐसा। चप्पल देखो कितनी गीली है। और ये हमारे कोयले राख बन चुके हैं। अंदर से आपको हम अपना टेंट दिखाते हैं, कैसा बना था हमारा टेंट। रात को हमने इसमें लाइट फिट नहीं किया था तो ठीक से नज़र नहीं आ रहा था। ये देख सकते हो, ये किडो अभी भी सो रही है। बढ़िया बनाया था ना हमने जुगाड़। और ये नीचे गत्ते वत्ते बिछा रखे हैं। और बाहर से ये हमने गाड़ी ढकने वाला जो वो होता है, हमने इसको पन्नी को पूरा बिछा दिया था कि जो ठंड के टाइम ओस वोस पड़ते हैं तो उस वजह से हमारे ये सारे न्यूज़पेपर गीले ना हो। एंड होपफुली न्यूज़पेपर गीले नहीं हुए हैं। और उसके अंदर फिर कपड़ा भी लगा हुआ है।